ये 3 जानवर हैं जो इंसानों की जान लेने में जरा भी समय नहीं लेते। नंबर 1, टाइपैन सांप। इसका जहर न्यूरोटॉक्सिक होता है और इलाज ना मिलने पर मौत 2 मिनट में हो सकती है। नंबर 2, बॉक्स जेलीफिश। इसके टेंटकल शरीर में घुसते ही जहर छोड़ते हैं, जिससे 5 से 10 मिनट में कार्डियक अरेस्ट हो सकता है। नंबर 3, गोल्डन पॉइजन डार्ट फ्रॉग। इसका जहर नर्वस सिस्टम को बंद कर देता है, जिससे 10 से 20 मिनट में मौत हो सकती है। तो अगर कभी इनसे सामना हो जाए तो तुरंत वहां से भाग जाना।